जो दवाई बच्चों को खांसी से राहत लाने के लिए दी जाती है, उसी से ही बच्चों की मौत हो रही है। इस दवाई का नाम है कोल्ड्रिफ। इस दवाई में यूज होने वाला टेथिलीन ग्लाइकोल नाम का जो केमिकल है, जिसकी मात्रा 0.1% होनी चाहिए और इस दवाई में इसकी मात्रा 47% है, जो कि एक जहर की तरह है। और ये जो केमिकल है पेंट बनाने और ब्रेक ऑयल में यूज होता है। और इस दवाई से अब तक 20 बच्चों की मौत हो चुकी है और इसी वजह से बहुत सारे राज्यों ने इसको बैन कर दिया है, जैसे कि राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब और भी कई राज्यों ने इसको बैन कर दिया है। अगर आपके घर में इस तरह की कोई दवाई है तो उसको तुरंत फेंक दें और इस वीडियो को अपने दोस्त के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो को देखने के बाद अवेयर हो।